अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आप तमामी हज़रात के लिए एक बहुत बेहतरीन दवा जिसको शरबत अक्सर सवाल कहा जाता है। ये दवा नज़ला ज़ुकाम खांसी में मुफीद है और छाती में जमे हुए बलगम को दूर करता है। नज़ला ज़ुकाम खुश्क और बलगी खांसी के लिए कामयाब और जल्द असर करने वाली दवा है। बिगड़े हुए नज़ला को दुरुस्त करने और सीने और फेफड़ों के नज़ले को नुकसान और असरात से महफूज रखता है। सांस फूलना, फेफड़ों की कमज़ोरी और गले की खराश को दूर करता है। इसकी एक ही खुराक फेफड़ों और सीने में जमे हुए बलगम को निकालने शुरू कर देती है और लगातार कुछ दिन इस्तेमाल करने से मरीज़ को बहुत जल्द सीने की तकलीफ से निजात मिल जाती है।